घबराहट होने लगती, सांस लेने में परेशानी होती है। मुझे ऐसा लगता है कि ये जो प्रदूषित वातावरण है और उसके बहुत सारे दुष्प्रभाव है, गंदगी है, कचरा है, जगह जगह डला हुआ है, इसके कारण मुझे लगता है उस प्रदूषित वातावरण के कारण मुझे सांस लेने में दिक्कत होती है। ठाकुर साहब कुछ मत पूछो, अभी प्रदूषण का तो मैं कुछ बता ही नहीं सकता। ये पॉलीथीन जब से जो आया है ना, इसकी वजह से जो प्रदूषण फैला उसकी तो कुछ पूछो ही मत। मेरे घर की जो नाली है पता 4 इंच चौक है, उसमें पानी निकल ही नहीं रहा, वही बार बार सफाई करके मैं परेशान हूँ। पूरे शहर में यही है जगह जगह। पिछले महीने पता मेरी गाय ने वो एक पॉलीथीन खा ली, उसकी वजह से उसकी मौत हो गई। बताओ, जबकि गौ माता की रक्षा करना हमारा काम है और हम पॉलीथीन के माध्यम से गाय को खत्म कर दे रहे हैं। ठाकुर साहब मैं आपसे बता रहा हूँ इस पॉलीथीन का तो हमें जरूर कुछ करना ही पड़ेगा, गांव वालों को जागरूक हमें करना ही पड़ेगा। तो अपन एक अभियान चलाते हैं, अपन ऐसा कुछ प्रयास करें जिससे गांव में जागृति आए। और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। अरे क्या ले आए इसमें? अरे मैं घूमता घूमता बाजार गया था, सोचा आज मार्केट है तो सब्जी वगैरह ले लो। अरे मजा आ गया, घर से झोला भी नहीं लाना पड़ा, कुछ भी नहीं लाना पड़ा, पॉलीथीन में पूरा मार्केट आ गया मेरा। अरे केला जी अगर आप कितनी सुविधा हो गई आज। अरे आप अपनी सुविधा देख रहे हैं, फिर हमारे पर्यावरण का क्या होगा? अरे भाई पर्यावरण का भी मजा आएगा। अरे ये पॉलीथीन बहुत हमारे लिए हानिकारक है। नहीं क्या करो ऐसी बात। हाँ पूछिए ठाकुर साहब की सुविधा है इसमें। इसमें इलाज क्या है इसमें? देखिए आप तो खाने की चीजें लाए हैं ना, देखो इसमें मिठाई है। अब इस मिठाई को आप तो खा लोगे, पर इस पन्नी में जो मिठाई लगी हुई है पन्नी को बाहर फेंक दोगे, उस मिठाई के कारण गाय इसको खाएगी और वो बीमार होगी। तो भैया इसको घर में भी तो नहीं रख सकते, पन्नी को क्या करें, फेंकने लायक है। हाँ फेंकेंगे, लेकिन हम कुछ इसका उपाय कर सकते हैं। हम सब कुछ इसके लिए कम हो, इसके लिए अपन प्रयास कर सकते हैं। कैसे? झोला लेकर बाजार जाएंगे। अरे इससे प्रदूषण फैल रहा है, गाय मर रही है। देखिए एक तो गाय हमारी कम हो रही है, जानवरों में बीमारी आ रही है अन्य अन्य प्रकार की। दूसरा इससे जमीन का जो वाटर लेवल है वो लगातार नीचे जा रहा है, इसके कारण जमीन में पानी नहीं जा पाता। नालियाँ चौक और नहीं, नालियाँ चौक हो रही है, नालियाँ चौक होती है तो गंदगी फैलती है और गंदगी के कारण हम सबको परेशानी होती है, भांति भांति मच्छर पनपते हैं, कईयों को मलेरिया हो जाता है। ये सब पन्नी के कारण है। बिल्कुल चौक आ गई, समझ में आएगा मन। तो फिर आज के बाद आप इसका उपयोग नहीं करेंगे? अरे भैया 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 तो हम सब और दूसरे लोगों को भी रोकेंगे। हाँ ये बात तो सही कह रहे हैं आप। हम सभी गांव के सभी लोगों को रोकना है इससे। बिल्कुल भैया लोगों आपसे निवेदन है, पर पॉलीथीन का उपयोग तो करना नहीं है। घर पे जाइए, अच्छा सा बैग लाइए, झोला लाइए, इसमें सारा सामान व्यवस्थित आ जाता है और रास्ते में फट भी जाती है, सब्जी भी गिर जाती है, हमारी नुकसान तो होता है। तो आइए अच्छा हमारी आदत बोली हुई है, हम सब आइए गाँव वालों, पंडित जी हम शपथ ले आइए। पंडित जी आइए, हम सब गांव वाले आज पंडित जी हमने कुछ विचार किया है। विचार ये है कि हम सब गांव वाले मिलकर देश में क्या चल रहा है, दुनिया में क्या चल रहा है, हम बदलेंगे युग बदलेगा, हम सुधरेंगे युग सुधरेगा। इस भाव को ले चल के क्या हम अपने गांव से इस पन्नी को बंद करने का प्रयास कर सकते हैं, ऐसा हमने विचार किया है। यदि आप सब तैयार हो तो हम इस बात की शपथ ले कि हम आज के बाद पन्नी का उपयोग नहीं करेंगे। जब भी बाजार जाएंगे उस अपना झोला साथ लेकर जाएंगे और उसमें सामान हम लेके आएंगे, और यदि कोई पन्नी लेकर भी आते हैं तो उसके निस्तारण की, उसको समापन करने की कोई निश्चित विधि होगी। बाजार से अगर धोखे में कोई सामान आता है तो उसको गड्ढा खोदकर कहीं दबाएंगे और उसको एक निश्चित स्थान पर दबा करेंगे। नहीं करेंगे, हम इसका पन्नी का प्रयोग बिल्कुल नहीं करेंगे। तो आइए हम सब शपथ लेते हैं, पन्नी का उपयोग नहीं करेंगे।